Hey guys, welcome back to our new vlog। तो guys आज हम आ रखे हैं नानी के यहाँ, हाँ नानी के घर। तो guys हम बहुत ही बड़े मकसद से नानी के यहाँ आ रखे हैं, cause नानी bought a new TV unit। तो नानी needed our help to fix that। तो मैंने और साइबा ने सोचा whenever जब साइबा की स्कूल की छुट्टी होगी we're gonna come and we're gonna fix it for her। तो guys ये बहुत ही बड़ा टास्क है, cause I never done it by myself neither either Nani just said to us। तो guys नानी it's really concerned, she's really concerned cause कई साल पहले मेरी मम्मा ने और जी मामा ने भी ऐसे मिलके काम किया था और नानी का 350 पाउंड का टीवी नहीं यूनिट खराब कर दी थी स्क्रैच से। सो यहाँ पर स्ट्रिक्टली लिखा हुआ है कि डोंट ओपन इट विद ए नाइफ क्योंकि वहाँ स्क्रैच पड़ सकता है। It's a real piece of work। Hey guys, so it says here, right here, take care when handling, so we need to be like very careful and it's very heavy। अभी हमारी टीवी यूनिट कुछ ऐसे लग रही है। ओह नाइस, हम पैक्ड। तो अभी हम सिजर्स लेके आते हैं। तो गाइस ये करने तो वाले हैं हम मम्मा की बिन, होपफुली सब बहुत अच्छा नाइसली स्मूथली जाए। तो आई थिंक ये है, दिस इज सबा। Stop, I'm scared because I'm traumatized। Yep, so let's get started guys। इस मेरी बहन ने फाइनली इस डब्बे को खोल दिया है, बस दूसरे साइड को और खोलना है। Why are you crawling? Okay guys, ready for the big reveal of this डब्बा। I mean it's not all of it वाला है। टीवी यूनिट है, Nice color। ये पूरे अलग अलग पीसेस में है। अभी हम कलर रिवील नहीं करेंगे। Yes, कलर बाद में। ये जो पीसेस है बहुत ही ज्यादा वो है, क्या कह सकते हैं हम। तो गाइस हम एक एक पीस बहुत जेंटल से रखेंगे बिकॉज़ बहुत ही ज्यादा वो है, क्या कह सकते हैं, Pieces। They're really Fragile। हाँ तो मैं इसके ऊपर ही बैठ रही हूँ। तो हम यहाँ पर सजाएंगे अलग अलग चीज़ और सबसे पहले हम ढूंढेंगे द गाइड पेपर जो हमें गाइड करेगा बेसिकली, बिकॉज आई लिटरली डोंट नो व्हाट टू डू। लाइक हमारे पास भी थी एक जो हमारे मामा जी ने फिक्स की थी बेसिकली। आई वाज नोवेयर नियर। Same। Like a lot of work required। Just trying to find it। गाइस इन्होंने ग्लू भी दी रखी है मुझे। आउच। She got hurt। काम करने से काम होता नहीं, लग पहले जाती है मुझे। Okay, I got a smooth crack। It's fine guys, we're gonna make a countdown how much she gets hurt today। तो guys sorry for the background noise, बहुत ज़्यादा noise आया, so we're literally sorry। तो हमने सारे पीसेस अलग अलग कर दिए हैं, मतलब सारे नहीं थोड़े बहुत ही किए, पर अभी तक हमें वो गाइड बुक नहीं मिली। So that's the bad news। No guidebook found। Maybe it's in the wrappers, check। तो अभी धीरे धीरे अभी पीसेस निकाले नहीं, मैं धीरे धीरे पीसेस ही निकाल रही हूँ unfortunately। तो गाइस ये सारे ये बुक gives us all the instructions how to fix this TV unit। तो अभी हम देखते हैं कि would we be able to do it or not। We need a pencil, it says we need a pencil, but we need a drill as well। तो गाइस हमें चश्मे भी चाहिए because we're gonna use the drill basically, so we need glasses for them। Let's show them tools। Is eye so just keep it then। Guys, whenever I make a video, Nani always talk and make so much noise। Okay, हमें ये सारे tools चाहिए, जिस हमारे पास बस यही नहीं है, the eye protection thing। तो जो भी आंखों का related like the drill thing, Saiba will do it because I wanna save my beautiful eyes। तो guys हमारे इसे क्या कह सकते हैं, अननु की किया था। Let me see what Bag 1 show to sell fittings। तो हमारे सारे स्क्रूज एंड जो भी हमें चाहिए इन सबको जोड़ने के लिए ये सारे टूल्स, screwdrivers the screws। Yeah। तो हमारे सारे स्क्रूज हमारे No, they पास call है। it nails। nails टैब है ना। हाँ ठीक है। तो गाइस हमारे पास सारा सामान है to fix this unit। So Guys, हमने one of the boards we changed it because this one comes at the end I think, and this one is the first one, so my sister is looking at the
paper to see the instructions. So let's start without wasting any time. This one. So guys, these are the screws we need. And paper के अनुसार सारे screws ऐसे जाएंगे. Then you need to take out the black thing. Hello. करेंगे. Guys, comment down below if she's doing it right, because I don't How think do she's... they know? Why wouldn't they know? They are smart, unlike हमारे Lexia. 6 screws यहाँ पर ऐसे जाएंगे, ठीक है? Helen, do you want me to put the last one on? Yeah, they're D. Let's put one in. Nani, we need screwdriver. Look, the screws have been put into the 6 holes, but we only got the big ones left, which we're gonna do after the small ones are screwed in. Give me that. Honey जी ने हमारे लिए screwdrivers ले आएंगे, पर हम यूजेंगे ये वाले because they need it. Like, look at this one. This is called positive and this is called negative mouth. She will be using the positive. मुझे, to be frank, honest, guys, She doesn't know what she's doing. सच में मुझे कुछ भी नहीं समझ Yeah, आ no, रहा she- मैं क्या कर रही हूँ. पर हम दिखाएंगे नानी को कि हमें सब समझ आ रहा है बेसिकली. हमें हमारा ये फोकस है कि हम बताएंगे नानी को आगे नहीं हमें आ रहा है सब कुछ समझ. Next thing you know, she tries to put something on the unit and it falls down. Oh really? तो पहले जी चला दे. Oh shit. Okay, so guys, let's see my sister trying to do that because she's kind of struggling. No, I'm not struggling. Oh god. She just said, "Oh God," which means she's struggling, but पर ऐडे वड्डे होएगे थल्ले नहीं जाने. what? Nervous because you know why? Why? Because एक भी चीज़ अगर गलत होगी पूरी ड्रॉ खराब हो सकती है. Because हमारे घर में ऐसा हुआ था कि हमने उल्टा ही चीज़ें कर दी थी and like अभी भी वैसे ही है वो बेचारा. So guys, my sister is in her focusing phase, and look at that screw, guys. Nearly there, we're nearly there. Yes, we are nearly अभी there, guys. 5 और करने में एक से थक गई हूँ. कोई नहीं, we can do this, can't we? I don't know if you can. सुबह गाना सुना दे उन्हें. Oh shit. Okay, first problem that she ran into. Why are you getting she notifications? I bet she's the online shop. तो guys, it was literally really hard. ये 6 कील उसमें यूनिट में डालने के लिए it was literally really hard. तो guys, ये woods के woods जैसे ही है कुछ. Stick, wood हम stick. देखते हैं. तो guys, अभी बाकी को हम संभाल के रख देंगे because अभी गेम खत्म नहीं हुआ, अभी गेम बस शुरू हुआ. तो guys, मेरी बहन ने finally figure out कर लिया है कि कैसे इसको करना है after like 5 minutes, and right now she is screwdriving the little. My sister just realized कि मेरी बहन ने गलत किया है. गाइस, जो हम पिछले आधे घंटे से फिगर आउट कर रहे थे कि ये वाला पीस कहाँ जाएगा, फाइनली वो हो चुका है. अब होप कि मेरा गैस सही जा रहा हो. मैं थल्ले ना पार पा तो टूट जूगा थल्ले और थल्ले हुक लगे हुए नहीं. हाँ. तो गाइस, फाइनली आफ्टर सो मच हमने लाइक बहुत सारी रिसर्च की है. पेपर 20 बार अच्छे से पढ़ा है. हमें नहीं समझ आ रहा था मैं क्या करूँ. तो उस सब के बाद फिर हमने ली थोड़ी बहुत नानी की हेल्प और अपना कॉमन सेंस यूज़ किया कि हम ज़रूरी नहीं कि पेपर पढ़े, हम खुद भी लाइक वी कैन गेस इट आवरसेल्फ एज वेल, टू बी ऑनेस्ट. तो लाइक अभी लुक आ नहीं रही पर थोड़ी देर में लुक भी आ जाएगी. Guys, अब ये करेंगे the next part, which is the exact same what they did on that side. तो guys, अब मेरी बहन वो स्लाइडर को खेल के साथ करेगी और हम बस रिकॉर्ड करेंगे और दिखाएंगे कि मेरी बहन कैसे कर रही है and what things she's using in order to do it. तो गाइस, टाइम लगता है पर यू डू फिगर आउट, चीज़ें हो जाती है.
but it does take time. So ये चीज़ों के लिए you need so much patience, जो मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है. अब उन्होंने नहीं अनु तू दो ऐसे लगा दिया, पर इनको धक्का मारना पड़ेगा. ड्रो की फाइनल लुक ऑलमोस्ट हो गई थी, पर फिर हमें रियलाइज हुआ कि हमने एक ड्रो का जो साइड है वो उल्टा लगा दिया है. तो बेसिकली नानी ने सारे स्क्रूज अनस्क्रू कर दिए हैं. अब ना वी हैव टू रीअरेंज इट. गाइस ये है, फिर से हमें पूरी ड्रो खोलनी पड़ी. पर द बेस्ट पार्ट इसके, मुझे तो याद है कि कैसे कैसे कौन सा पीस कहाँ डालना है लगा. गाइस ऑलमोस्ट वे नीली देयर. और अब हम लाइक दिस इज़ द लास्ट थिंग. ये हमने खुद होल बनाया, न्यू वन. वी वर रियली स्कैर्ड. तो गाइस अब फाइनल लुक थोड़ी देर में ही आ जाएगा हमारा. वी आर वर्किंग रियली हार्ड. इस लास्ट पर नॉट द लीस्ट हमें पीछे कवर करना पड़ेगा. तो उन्होंने एक वुड की ये दी हुई है शेल, तो पीछे इससे कवर होगा. तो लेट्स डू दिस वन. ये इतना ट्रिकी नहीं है, तो इट्स जस्ट लाइक इनके पास छोटे छोटे स्क्रूज है, तो ये ऐसा तो ट्रिकी. एंड ऑलमोस्ट हमारी ड्रो ऐसे ही लग रही है. तो गाइस एक शेल्फ अंदर भी लगनी है, तो ये मैंने विदाउट पड़े किया है ना. तो गाइस ड्रो के लिए एक और शेल्फ थी जो ड्रो के एकदम अंदर जाएगी, तो ये मैंने फटाफट बना ली. इसको बनाने में सिर्फ 2 मिनट से कम ही लगे हैं. तो ये कितनी क्यूट सी प्यारी सी है. तो आई थिंक ये नानी को नहीं चाहिए होगी, ये मैं ही रख लूँगी. तो यस ये ऐसे जाएगा. एंड ये अब देखते हैं ये और कहाँ जाएगा. और कहाँ नहीं, मतलब किस सेक्शन में जाएगा, ये मेरा मतलब है. ऑलमोस्ट हमारी ड्रो हो चुकी है कंप्लीट. अब मैंने मैं नहीं देख रही है. तो गाइज जैसे कि आपको ये स्क्रूज दिख रहे हैं, इन्होंने स्पेशली हमें स्टिकर्स दिए हैं ब्लैक कलर के, सेम टू कवर द स्क्रूज. एंड आई थिंक ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट चीज़ है, बात है. तो अब तो गाइज ऐसे ही ये मर्ज हो जाएगा और पता भी नहीं लगेगा कि यहाँ पर स्क्रू लगा हुआ है. तो गाइज ये है हमारी ड्रो की फाइनल लुक. वीरा साहिबा साफ करी, मुझे वीरा याद आ गई. तो ये है छोटी सी कबर्ड भी इन्होंने दी है. एंड यस आई थिंक बहुत ही स्वीट प्यारी टीवी यूनिट है. तो हमारा टीवी इस पे जाएगा. अब बहुत अभी टाइम है, पर बहुत जल्द जाएगा. तो उसके अगर आपको हमारा छोटा सा प्यारा सा व्लॉग अच्छा लगा, do make sure you subscribe, like and turn on the notification bell on so you guys get notified every time we post a new video, just like this one. Bye guys.